एक चमकता हुआ जंगल था जहाँ एक छोटा सा हाथी नदी के पास पानी पीने आया। उसके छोटे छोटे कान हिल रहे थे और आंखों में मस्ती चमक रही थी। जैसे हाय उसने पानी पिया, अच्छू, हाथी ने जोर से चीख मार दी और उसकी सूंड से पानी फाउंटेन की तरह छूट से उठ रहा। पूरा जंगल गीला हो गया। बंदर परेशान, तोता उठकर ची ची करने लगे और एक मगरमच्छ ने आंख खोलकर गुस्सा दिखाया। सब जगह पानी हाय पानी। लेकिन छोटा हाथी हंसी रोक ना सका। उसने अपनी सूंड घुमाई और नचना शुरू कर दिया। पानी रंग बिरंगी बूंदों की तरह उड़ने लगा। आपके एक सब्सक्राइब से हमारे चेहरे पर मुस्कान आ जाती है। अगर आप भी सच्चे दिल वाले हैं तो सब्सक्राइब और लाइक कर दीजिए। बंदर ने ताली बजाई, तोता गाने लगे और मगरमच्छ भी छोटी छोटी तालियां बजाने लगा। पूरा जंगल एक मजेदार डांस पार्टी बन गया।